Good evening, namaskar to all those who've taken time off to join us today. So, aaj hum bahut hi ek interesting topic ka discussion karne ja rahe hain. Neend aur wazan ya motapa, inka kya relationship hai? Kya sach hai ki dono mein kuch waqai mein relationship hai? Kis samay khana chahiye? Kya khana chahiye? Kaisa khana chahiye? मोटापा है क्या चीज, ये क्यों होता है और इसका नींद से क्या संबंध है? तो ये कुछ चीजें हैं विच वी विल बी डिस्कसिंग ड्यूरिंग दिस सेशन. सो आई हैव विद मी टू एमिनेंट स्पीकर्स, डॉक्टर धीरज भाटिया, हु हैज मोर देन 30 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस. ही इज अ फिजिशियन विद इंटरेस्ट इन कार्डियोलॉजी एंड वेट मैनेजमेंट, हैज हेल्प्ड अ लॉट ऑफ पीपल टू manage their weight and their metabolic problems, whether it is diabetes, cardiological disorders, PCOS, etc., and with the right kind of advice. So he will share some thoughts with us on this day today. I also have a senior dietitian, Priyatma, who has 14 years plus of experience, again, on weight management. And she will go through some of the very, very important टिप्स एंड वॉट वी कैन अडेप्ट टू आर डे टू डे लाइफ. मैं एक छोटा सा ग्लिम्प्स आपको दूंगी कि इसमें वाकई में सच क्या है, नींद और वेट के बीच में क्या रिलेशनशिप है, क्यों कहा जाता है कि कम सो तब भी वजन बढ़ जाए, ज्यादा सो तब भी वजन बढ़ जाए, और हमको क्या करना चाहिए जो हम रोज की रोज कर सकें ताकि वी मेंटेन अ हेल्दी लाइफ एंड happy life. This has become all the more important, and this topic has gained a lot of relevance, especially in this pandemic, because we have seen two cheezein jo bahut effect hui hain. Ek hai weight and the second is sleep. So without now wasting any more time, we will start, and I want to welcome all of you here, thank the speakers who are here with us. Ek aur baat hai ki हम जूम में भी हैं और फेसबुक लाइव पे भी हैं, तो जो क्वेश्चंस हैं आपके मन में आ रहे हैं वो प्लीज आप जूम में तो चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, फेसबुक लाइव पे भी आप लिख सकते हैं. एंड एक समय एलोकेट कर रखा है क्वेश्चन आंसर्स का, पर अगर हमें लगा कि बहुत ही प्रेसिंग है तो वी विल ट्राई, बट जो स्पीकर्स को 10-15 मिनट का टाइम है तो उसके बीच में हम क्वेश्चंस फिर उसके बाद ही लेंगे. Thank you again, and I will now invite Dr. Dheeraj to share some thoughts. So before we go forward, Dr. Dheeraj, मेरे पास एक simple सा सवाल है. So बहुत सारे लोग पहले तो यही जानना चाहेंगे कि कैसे measure किया जाता है मोटापा, कैसे measure किया जाता है, क्यों कैसे हम किसी को कहें कि you are overweight, you are obese, you are बहुत very severely obese. तो इसके बारे में कुछ आप शेयर करेंगे अपनी व्यूज. नमस्कार जी, आई एम डॉक्टर धीरज भाटिया. सो थैंक्स फॉर द इंट्रोडक्शन डॉक्टर मनवी. सो वी विल गेट स्ट्रेट टू द पॉइंट, एंड इन फैक्ट व्हेनेवर आई स्टार्ट माय लेक्चर सबसे पहले हम यही समझाते हैं कि हाउ कैन यू मेजर दैट यू आर ओवरवेट, हाउ कैन यू मेजर दैट यू आर ओबीस. सो बिकॉज लेटर विल कम टू द नेक्स्ट इशू दैट इफ यू आर ओवरवेट और इफ यू हैव गॉट ओबेसिटी, इसके क्या problems, health manifestations ho sakte hain. So we'll come to that later. I'll be speaking both in Hindi and English, so it will be easy for everybody to understand, because this is more for the general public. It's not a medical forum. So isko hum bilkul jitna simple rakh sakein, we'll keep it. If I go a little fast, agar hum thoda sa fast aate hain ya aapko koi technical shabd samajh nahi aaye, so please feel free at the end to ask me the necessary questions. Zarur puchhega. So basically, you know, it's something we want to keep it simple. One of the gold standard for measuring that you're overweight or obese is your BMI. Isko hum kehte hain body mass index. Agar aap US gaye, Europe gaye, Asia gaye, iska main formula jo hota hai yahi hota hai, which I will tell you the formula, which you can all sitting in front of your laptops or your phones, you can calculate right now. So it is like this, 703, that's the formula. Please remember the number 703, 703 into your weight.
इंटू मल्टीप्लाई बाई योर वेट, लेट से योर वेट इज 80 किलोज, तो आप 80 लिख लीजिएगा, एंड देन इंटू 2.2. वाई 2.2? बिकॉज यू आर कन्वर्टिंग किलोज टू पाउंड. सो अगेन 703 इंटू योर वेट विच इज 80 इंटू 2.2. सो दिस यू कैन ईजली, सबके पास फोन है, आप कैलकुलेटर खोलिएगा एंड यू राइट ऑन टॉप वॉट यू गेट, 703 इंटू योर वेट 80 किलोज इंटू 2.2. देन यू हैव टू डिवाइड दिस by your height square. The formula is your height square. So we take the height here in this case in inches. So how do we take the height? Let's say you're 6 feet. So 6 feet is how many inches? 72. And humne kya kaha tha abhi? Inch square. Inch square means that 72 into 72. I'll repeat. Supposing you're 5 feet. So 5 feet is how many inches? 5 feet is 60 inches, right? 6 feet is 72 inches, 5 feet is 60 inches. So 60 into 60, you divide by 60 into 60. Very simple. So 703 into your weight, jo bhi aapka weight hai, aap likh lijiyega, into 2.2, and then you write it down, calculate from your phone, then you divide. You divide it how? You divide it by your height square, which is in inches. Aapka jo bhi height inches mein hai, so if it is 62 inches, then 62 into 62. Then you write that down. Simple calculation. Phir aap usko divide kar dijiye, the top and the down. You just divide it. So what will this give you? This will give you a ratio. If your ratio is more than 23, you are overweight. If it is more than 23, you are overweight. And if you are more than 25, 25 se zyada hai, so you are obese. If you are more than 30, then we take it as grossly overweight. So 35, then we say morbid obesity. Now this feature has been brought, why? Because as your BMI goes up, your complications go up. Your complications can be like diabetes. It can be, ye zaruri nahi ki aapko diabetes you will get. But if there is a family history, or a family history hai, then every time your ratio changes by 1, 23, say let's say it goes to 24. 24 से 25 के ऊपर आप ओबीस रेंज में चले गए. इट गोज टू 26. व्हाट डज इट मीन? इट मींस दैट योर चांसेस ऑफ गेटिंग डायबिटीज, स्पेशली इफ देयर इज अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ डायबिटीज, आर वेरी वेरी हाई. और जैसे आप अपना वेट कम करेंगे, इवन बाय 1 डेसिमल इट गोज डाउन, योर डायबिटीज विल इंप्रूव. योर चांस, इफ यू आर नॉट डायबिटिक, चांसेस ऑफ गेटिंग डायबिटीज विल बिकम ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल. सो वन वेरी बिग इज दिस प्रॉब्लम ऑफ प्री डायबिटीज. डायबिटीज का कॉम्प्लिकेशन होता है जो BMI के साथ लिंकअप किया जाता है. नाउ वी ऑल्सो हैव अदर मेजरमेंट्स. अनदर वेरी वेरी कॉमन मेजरमेंट विच इज डन इन टॉप यू नो स्विमिंग क्लिनिक्स इज समथिंग वी कॉल्ड BCA, बॉडी कॉम्पोजिशन एनालिसिस. कुछ नहीं, आपको उसमें जाके खड़ा होना है मशीन पे, एंड द मशीन टेल्स यू. इसका ये एडवांटेज है, इट टेल्स यू योर सेगमेंटल फैट, कि आपका फैट कहाँ पे ज्यादा है. सो देन योर फिजियो कैन वर्क ऑन योर बॉडी एंड टेल यू कि यहां से आपको कम करना है, या वी कैन गिव यू वेरियस एक्सरसाइजेस. यू नो हमारा सेट प्रोग्राम होता है, इफ इट्स मोर ऑन द आर्म्स वी रिड्यूस देयर, मोर ऑन द थाइज देन वी वर्क ऑन द थाइज विद अ फिटनेस पर्सन. नाउ ऑल्सो इट टेल्स यू इफ यू गॉट BCA, बॉडी कॉम्पोजिशन एनालिसिस. BCA मीन्स बॉडी और क्या ये बताएगा? इट टेल यू हाउ मच इज द वॉटर इन योर बॉडी. आर यू हैविंग वाटर रिटेंशन? क्योंकि अगर आपको वाटर रिटेंशन है, कोई मेडिकल कारण है इसका, तो वो भी इन्वेस्टिगेट. और अगर कुछ नहीं मिलता है, सम पीपल आर जस्ट वाटर रिटेनर्स, यू नो दे जस्ट लाइक सम वेमेन मिड साइकिल दे से वी स्वेल अप, देन हम क्या करते हैं उस टाइम? हम डायरेटिक डाइट्स देते हैं. डायरेटिक डाइट्स मीन वी गिव हाई पोटेशियम डाइट, विच ऑफकोर्स डायटिशियन विल टॉक टू यू लेटर, अदरवाइज आई विल एड्रेस इट. यू कैन आस्क मी आफ्टर द मीटिंग इन क्वेश्चन आंसर टाइम. सो अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, the third very important part, now this is something which you all have at home, is a simple tape, measuring tape. Please measure your abdomen. The most dangerous thing today is abdominal obesity. Your BMI, let me tell you, may be normal. That is what we Asians ke saath problem hai. We call it the thin fat man. Kya kehte hain hum log? Thin fat man, which means my arms are thin, my thighs are thin, but I have got a big paunch. Now this is a very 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 high risk for cardiac disease. Bahut bada risk hai iska cardiac disease ke sath, bahut zyada. This condition which we called central obesity should not be missed. It's very simple.
all of you have a tape, just take a measuring tape and you have to take it 2 inches above your most prominent part of the hip bone, jisko hum log kehte hain anterior superior iliac spine. Wo to chodo, otherwise you can take it 2 inches beneath your navel. 2 inches beneath your umbilicus or navel. Uske niche you can take the measurement. Now, if it is more than 90 centimeters in males, it's not good. If it's more than 80 centimeters in females, not good. You're heading for trouble. So, 80-90. Females, 80 is the cutoff. All of you, aaj ye exercise zarur karein. BMI to humne aapko bata diya, 703 into your weight, into 2.2 divided by your height square, inch square. Wo calculation 23 se kam rakhega. Agar thoda increased hai according to your age or you feel, you know, you have some hormonal issues, chalo, 24 pe rakh lo. But don't let it go over 25 because then there will be certain risks. Dr. Madhavi, you want to ask something now, this stage? You're on mute. Thank you. So, aapne bada simply bataya ke first step in this is self-assessment. To sab log apna, I think it's a good point, apne aaj sham ki exercise during this meeting ya post this meeting, ek BMI calculate kar le, aur ek abdominal girth jo bolte hai, calculate kar le, measure kar le. तो सिंपल शब्दों में ये बताइए कि अगर बढ़ गया है, अगर वेट बढ़ता ही जा रहा है, कुछ लोग कहते हैं कि जो काफी हमारे पास पेशेंट्स भी आते हैं कहते हैं बट मैं तो बहुत हेल्दी हूँ, तो कैसे पता चले कि वाकई में मैं हेल्दी हूँ कि नहीं हूँ, कि मुझे क्या रिस्क है, किस चीज का रिस्क है और कितना रिस्क है? सो द नंबर वन रिस्क इज डायबिटीज. तभी कहते हैं कि इंडिया इज अ डायबिटिक कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड. एंड अभी स्टडी आई थी कि मैक्सिमम केसेस आर इन बैंगलोर, वेरी रिसेंट स्टडी, बट दिस इज अ वेरी मेजर प्रॉब्लम विच यू आर हेडिंग. देन इफ यू आर नॉट केयरफुल, नेक्स्ट थिंग विच विल कम विद ओवर वेट इज हाइपरटेंशन. सो दैट्स अनदर सिंपल थिंग. प्लीज चेक योर ब्लड प्रेशर, वेरी इजी टू डू दैट. थर्ड, प्लीज चेक योर लिपिड प्रोफाइल इज योर कोलेस्ट्रॉल. उसमें गुड और बैड वो भी आ जाएगा, ट्राइग्लिसराइड भी आ जाएगा. बिकॉज एज योर BMI इंक्रीजेस स्टेप बाय स्टेप, 23, 24, 25, दीज पैरामीटर्स विल इंक्रीज. एंड देन एज यू नो, योर कोलेस्ट्रॉल इंक्रीजेस, व्हाट विल हैपन, यू कैन हैव प्लाक आपके हार्ट के आर्टरीज के अंदर, दे कैन बी प्रॉब्लम, दे कैन बी वेरियस प्लाक्स, दे कैन बी वेरियस क्लॉट्स. इफ यू हैव इट हियर, यू कैन हैव अ हार्ट अटैक. इफ यू हैव इट इन द ब्रेन, यू कैन हैव अ स्ट्रोक. So that's another problem. Now, interestingly, one reason why we are all sitting here is because of all this relationship of being overweight with snoring, and with that, you get this condition called sleep apnea. Jaise ki aap khaate maarte hain, and then suddenly you gag raat ko. It is so terrifying. We have patients, the wives come and say that ye jo apnea means there's absolutely no breathing. Sometimes the person doesn't breathe for a minute and they say, we get so scared. We have to shake the husband. Kya ho gaya inko? Has he gone? So, you know, this is, and you can imagine, agar aapka, isse kya ho raha hai? Aapka oxygen gir raha hai. Wohi doctor saab pooch rahe the, to explain, the oxygen is falling. So oxygen fall karega, to kya, what will be released? Stress hormones. Sabse dangerous stress hormone hai, insulin. Aapne suna hoga, steroid bhi release hota hai. Cortisol, jisko cortisol hum kehte hai. Cortisol is released. But very important is that the insulin goes up, or insulin will create havoc in the body. Wo jo bhi aapke body mein fat hai, wo stomach ke taraf, abdomen ke taraf push karega, jisko hum visceral fat kehte hain. Then there's a very major issue. Or visceral fat is the most dangerous, because from wahan se seedha it will go through the portal system, it will go to the heart, or heart ke phir, you know, aisa na ho kisi ko, but then heart attack ka bahut dar lagta hai. And then with all this, you can have gallbladder stones, acidity. लोग एसिडिटी की दवाई खाते रहते हैं, उनको रिफ्लक्स होता है रात को, कहते हैं मुड़ जाते हैं चोकिंग के साथ. दैट इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ दिस बींग ओवरवेट. तो ये सारे काम तभी BMI का बहुत ध्यान रखना चाहिए. और भी बहुत फॉर्मूलाज हैं, वेस्ट बाय हाइट, वेस्ट बाय हिप रेशियो, बहुत. बट मेन आई टोल्ड यू, सिंपल चीज जो आप घर पे करिएगा, चेक योर BMI, बॉडी मास इंडेक्स, 23 से कम रखिएगा, बहुत जरूरी है. इफ यू आर वेरी ओवरवेट, टू ब्रिंग इट डाउन. इवन अगर, डोंट बी डिसहार्टेड, अगर आप 1-2 यूनिट भी डाउन करते हैं, बहुत ज्यादा उसमें फर्क पड़ेगा आपके हेल्थ के लिए. सो ब्रिंग इट डाउन. तो
hypertension, diabetes, sleep apnea, OSA, then high cholesterol, gallbladder stones, cervical spondylosis, lumbar spondylosis. For ladies who are sitting here, arthritis, osteoarthritis, knees ki problem aati hai because of weight bearing joint. Hai. So gout, so many men have problems with gout. Yes. Yeah, sorry, thank you. So, kuch common karan bata sakte hain kyun wazan badhna shuru ho jata hai? Phir then we will take it further in the next question and answer. But so simple, why does the weight starts going up like this? I think, you know, to address this on very simple thing, let me tell you, we'll have to start with the management. Very, very simple. Weight loss ke liye, we need to burn calories. That is one. Or we have to consume less calories. Consume to fir diet ka ho gaya sara kuch. Baki jo hua is exercise, exercise, exercise. And weight lifting is not the answer. It has to be cardio. Usme aap cycling kare, walking kare, running kare, swimming kare, stepper kare, that or aerobics, those are the cardio exercises. They will, you know, they will, people think it's very simple. Exercise se calories hum burn karenge, but aisa, it's not just that. Usse kya hota hai ki aapka metabolism increase ho jata hai. There is no medicine which will increase your metabolism. Thyroid ka kehte hain, but that's dangerous agar aap normal hai. What will increase your metabolism? What is it? It is your to increase your LBM, lean body mass. So light weights for women, I would recommend 1 kilo weights, very, very light. And basically, if you do cardio, aapka muscle lean body mass badega. Lean body mass is your muscle mass. That's why we monitor it very often by BCA, body composition, but it's not necessary. You can tell, even by the tone, a good fitness person can tell. If that goes up, what will happen? This will also, you will lose calories. But causes, this doctor saab pooch rahe the, very often, you are exercising, right? Aapne diet bhi bahut achi, diet diary rakhi hai. Aap keh rahe ki, kyun humara weight down nahi ho raha? Then you should look for medical causes. And the biggest culprit isme hai high insulin. Sugar ki baat nahi kar raha hoon ye. I'm talking about pre-diabetes. Ye pre-diabetes ki baat ho rahi hai. To aapka insulin agar high hai, and insulin, how can you tell clinically? That usually hum bata paate hain by looking at the abdominal girth or family history. Or bhi bahut points we can discuss later. But this is how we come to know. So this is one reason. Second, diabetes type 2. Diabetes miss ho jati kai bari. Wo simple fasting sugar or HbA1c. HbA1c is 3 months ka average sugar. Wo zyada zaruri hai. Because it will tell you your average. Usse bhi hume pata chal jata hai ki abhi, you know, diabetes nahi hua hai, but ye insulin high hai. We come to know. Then another very, very important, very big cause is medication. You're supposing people are taking antidepressants. People are taking steroids. Arthritis ki dawai le rahe hain. Jisko hum log kehte hain non-steroidal anti-inflammatory medicine. People are taking anti-epileptic medicines. Koi blood pressure ki bhi dawai hai, jisse weight badh jata hai. But in may say the most notorious is your steroids. Aur steroids pe band nahi karna hai. Agar aapko koi lung problem hai, जैसे इंटरस्टिशियल फाइब्रोसिस है या फिर डॉक्टर ने स्टेरॉइड दिया है फॉर अ रीजन, वी कैन नॉट स्टॉप इट सडनली, बट देन वी हैव आवर ओन वे. वी गिव स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स. वी स्टेरॉइड से क्या होता है कि बड़ी भूख लगती है. सो दैट्स व्हाई वी गिव स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स विद हाई फाइबर, विद वेरी वेरी हाई फाइबर. एंड व्हाट वी डू इज वी गिव समथिंग कॉल्ड डायुरेटिक डाइट्स. व्हाई डू वी गिव डायुरेटिक डाइट्स? बिकॉज सोडियम इज रिटेन्ड बाय स्टेरॉइड. स्टेरॉइड क्या करता है? सोडियम को रिटेन करता है. तो जब हम डायरेटिक डाइट का मतलब हाई पोटेशियम डाइट, जैसे कि हम हाई पोटेशियम डाइट देंगे, धनिया देंगे, कैबेज दे देंगे, कैप्सिकम दे देंगे, सो कोकोनट वाटर, एनी हाई पोटेशियम यू टेक, मेनी मोर. सो व्हेन यू गिव हाई पोटेशियम डाइट दैट रिप्लेसेस द वाटर रिटेंशन, नहीं तो स्टेरॉइड के साथ तो पूरी फेस पे पफिनेस आ जाती है 5-6 दिन बाद. सो दिस इज वेरी वेरी यूजफुल. सो या सो देन देयर अदर कॉजेज लाइक पीसीओएस. मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉजेज ऑफ कोर्स योर स्लीप एपनिया. लोग ये मशीन लगाते हैं, अप्लायंस, एकदम से कहते हैं अरे वी गॉट द एनर्जी. अदरवाइज उनको कोई एनर्जी नहीं है, दे कम टू अस बिल्कुल ऐसे. तो क्या हम उनको डाइट बताएंगे, क्या एक्सरसाइज बताएंगे? दैट इज सो ग्रेटिफाइंग. आप वो लगाओ सीधा, दे जस्ट इट चेंजेस ओवर नाइट द पिक्चर. दे कम टू यू टू डेज एंड से जो फॉग था हमारे सामने वो लिफ्ट हो चुका है. वी आर क्लियर एब्सोल्युटली नाउ. यू नो, वी आर फीलिंग अलर्ट, वी आर गेटिंग एनर्जी. सो दे स्टार्ट वॉकिंग, दे स्टार्ट एक्सरसाइजिंग. So what will happen? They will lose weight. Also, what will happen is for your night sleep, you're sleeping well at night. So stress hormone will not be released. Maine aapko bataya tha, stress hormone, cortisol release hota hai.
इंसुलिन रिलीज होता है जो प्री डायबिटीज है, जो डायबिटीज लेके आएगा बाद में. सो दोज कैटेकोलामाइन्स इन अदर बिग ग्रुप, उसमें क्या होता है कि फिर ये स्ट्रेस हॉर्मोन्स जो वेट गेन कराते हैं, दे आर ऑल गॉन. और भी हमारे पास टेस्ट हैं, जैसे कि हम थायरॉयड को देखते हैं, प्रोलैक्टिन को देखते हैं. सो दीज आर द कॉजेज विच डॉक्टर साहब इज आस्किंग कि किसी का वेट नहीं हो रहा है तो यू शुड लुक एट दीज कॉजेज. हाँ जी डॉक्टर साहब. थैंक यू डॉक्टर धीरज. आई विल आप लोग अपने अपने सवाल जरूर लिखते भी रहिए, सोचते भी रहिए, कहीं ना कहीं लिख दीजिए, तो हमारे हैं स्टाफ हु विल लुक एट योर क्वेश्चंस और हमारे को फिर पूछा जाएगा. डॉक्टर साहब से आप अभी हैं अवेलेबल, ही विल आंसर. मैं अब बीच में थोड़ा सा इंटर शिफ्ट कर रही हूँ गियर्स टू टॉक अबाउट क्या रिलेशनशिप है नींद और स्लीप का, और वाकई में कोई इसके बारे में हमारे पास कोई प्रूफ है. तो ये रिलेशनशिप एक्चुअली बहुत सालों से बहुत सारी रिसर्च ने वेरी क्लियरली डिस्क्राइब किया है. तो ये कैसे डिस्कवर हुई, तो देखा गया कि जिनकी नींद 5 घंटे से कम है उनका वेट ज्यादा हो रहा है, BMI जो डॉक्टर साहब ने भी बताया वो बढ़ रही है. तो पहले तो ये रिसर्च होती थी सब्जेक्टिवली, मतलब मैं आपसे पूछूं, आप क्वेश्चन में लिखोगे कि हाँ मेरे पिछले हफ्ते में या 2 महीनों में 3 महीने में 5 घंटे से ज्यादा है. तो देखा गया कि जिनकी नींद 5 घंटे से कम है उन लोगों की टेंडेंसी है कि वजन ज्यादा है. फिर नेक्स्ट उन्होंने देखा कि कुछ एक बहुत बड़ी स्टडीज करी, 60,000 लोग, 1 लाख लोग, उनको देखा गया, एक नर्सेस की स्टडी करी. तो नर्सेस आमतौर पे माना जाता है कि बेचारों की जो लाइफ है उनकी नींद कम ही रहती है विद शिफ्ट वर्क वगैरह, तो वो जब कम रहती है तो ओवर द इयर्स जब उनको देखा गया कि जब उनकी नींद कम रही तो उनकी BMI बढ़ता चला. तो अब इसी चीज को थोड़ा सा आसान तरीका एक और हो गया है, जो ये ट्रैकर्स आ गए हैं सब, आई थिंक 50-60% ऑफ पीपल आर वेयरिंग सम ट्रैकर और द अदर. तो उसमें भी अभी डेटा आया है फिटबिट का कि 1 लाख से ऊपर लोगों का जब डेटा आया उसमें देखा गया कि जिन लोगों की नींद 5 आवर्स से कम है उन लोगों की BMI ज्यादा है. तो इसका मतलब कुछ तो रिलेशनशिप है. सो आई विल जस्ट गिव यू 2-3 पॉइंट्स एज टू ये रिलेशनशिप क्या है और क्यों ये BMI बढ़ रहा है जिन लोगों की नींद कम है. एक्चुअली ये एक यू शेप्ड कर्व माना जाता है कि 5 घंटे से कम तब भी वेट ज्यादा, 9 घंटे से ज्यादा नींद तब भी वेट ज्यादा. तो वी हैव टू रिमेन इन दैट यू के नीचे वाला हिस्सा, तब उन लोगों का वेट ठीक रहता है. तो कुछ कॉमन बीमारियां नींद की क्या हैं? एक है कि नींद आती नहीं, और दो तरह के, एक तो पैंडेमिक में हम गुजर रहे हैं बट एपिडेमिक चल रहे हैं दो, स्लीप का और ओबेसिटी का. तो तभी बहुत सारी रिसर्च इन लोगों को लिंक करना शुरू कर दिया है. तो सो देयर इज अ ओवरऑल वर्ल्ड ओवर डिक्रीज इन द नंबर ऑफ आवर्स ऑफ स्लीप. अगर देखा जाए कि 7 जो 7.5-8 चाहिए, अब आमतौर वर्ल्ड में 6 आवर्स के करीब लोगों की एवरेज स्लीप हो गई है. 30% ऑफ पीपल वर्ल्ड ओवर से वी हैव नॉट स्लेप्ट एडिक्वेटली एंड 10% हैव अ सीवियर स्लीप प्रॉब्लम. तो एक तो ये चल रहा है, तो नींद ही नहीं आ रही. सेकेंड इज नींद संबंधित बीमारियां जो डॉक्टर साहब ने भी बताया, जिसको स्लीप एपनिया बोलते हैं. स्लीप एपनिया है लाउड स्नोरिंग, उसके बीच में चोकिंग, और विमेन में एक्चुअली ये स्नोरिंग ज्यादा प्रेजेंट नहीं करती. विमेन सिर्फ आके कहती है कि मेरी नींद ठीक नहीं है, टूटती बहुत है. पर ये है कि लक्षण इसका ये है कि सुबह उठ के फ्रेश नहीं महसूस करना. तो कैसे पता चले भी नींद ठीक नहीं है? सुबह उठ के थकावट, सुस्ती, इच्छा नहीं होनी कुछ करने का, तो ये सब है सिंपल. एंड थर्ड इज टाइमिंग ऑफ स्लीप, जो आजकल फिर गड़बड़ हो गया है. वैसे भी था गड़बड़, अब ये पैंडेमिक ने और कर दिया. लोग 4 बजे 5 बजे सुबह सो रहे हैं और फिर दिन में दोपहर में सो रहे हैं. तो दीज आर द 3-4 मेजर स्लीप प्रॉब्लम्स. तो ये बॉडी में क्या करती है? कुछ लोगों को पता है, मेरे साथ भी, मैंने बहुत पेशेंट्स देखे हैं, जैसे जैसे आप जागने का समय बढ़ा रहे हो वैसे जैसे आप खाने का समय भी बढ़ा रहे हो. लॉट ऑफ पीपल आर ईटिंग एट नाइट, रात को बिस्किट्स, चॉकलेट्स, आइसक्रीम्स,
उतनी देर तक आप जाग रहे हो तो देन यू स्टार्ट ईटिंग, सो देर इज जस्ट इंक्रीज्ड अवेलेबिलिटी ऑफ दिस टाइम विच हैज हैपेंड. अदर थिंग विच इज एक्चुअली व्हाट यू नो वी वर डिस्कसिंग, कि अगर नींद ये गड़बड़ होती है, नींद बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे मेटाबोलिज्म के लिए, तो मेटाबोलिज्म शब्द बाद बाद आता है, तो मेटाबोलिज्म का मतलब क्या है? मेटाबोलिज्म का सिर्फ सिंपल सा मतलब है कि जो हम खाना खा रहे हैं उससे हमारे को एनर्जी कैसे मिलती है. तो अगर सही तरीके से होगा तो अच्छी एनर्जी मिलेगी और फूड विल गेट मेटाबोलाइज प्रॉपरली. डिसमेटाबोलिज्म मतलब कि कुछ गड़बड़ हो जाना, मतलब वो फूड अच्छी तरह से एनर्जी नहीं देता, कभी फैट बन जाता है, कभी कुछ बन जाता है, वो है इंसुलिन के साथ प्रॉब्लम. तो जॉर्ज साहब ने जो बोला, तो इंसुलिन बॉडी में बढ़ती है, फिर इंसुलिन जाके अलग अलग जगह पर फैट एक्यूमुलेट कर देती है. तो मैकेनिज्म में नहीं जा रहे, बट अब ये बहुत क्लियर हो गया है कि जिनकी नींद ठीक नहीं है उनको चांसेस ज्यादा है इंसुलिन रेजिस्टेंस होना और इंसुलिन की प्रॉब्लम आना. तो डिसमेटाबोलिज्म बोलते हैं. तो क्यों हो रहा है ये? मैं क्यों है कि हम खाना बहुत चाहते हैं, क्यों है कि हम खाने को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं? सो हमारे लिए प्रियतमा बोलेंगी अभी इसके बाद, बट मैं थोड़ा सा रीजन बताऊं. आपको सबको पता चलता है जब भूख लगी तो लगता है पेट में कुछ हो रहा है, तो सब सोचते हैं पेट ही से कुछ हो रहा है. ये हो रहा है सब एक्चुअली ब्रेन से, क्योंकि हमारे ब्रेन में से कुछ ऐसे केमिकल निकलते हैं जो, या केमिकल दैट से एक्ट करते हैं. केमिकल एक तो स्टमक से निकलता है, बट एक्ट करता है ब्रेन में कि हमारे को भूख लगी है, हम खाना खा लें. इस केमिकल या इस हॉर्मोन का नाम है ग्रेलिन. तो वो कहता है भी अच्छा भूख लगी, जो जब भूख के पहले ये ग्रेलिन पीक करता है, फिर आप जब खाना खा लेते हो फिर ये नीचे आ जाता है. एक दूसरा केमिकल है जिसका नाम है लेप्टिन. वो बताता है कि चलो अब आपने बहुत खा लिया, बस कर दो. सो दीज आर द टू केमिकल्स विच वन टेल्स यू टू ईट एंड वन टेल्स यू स्टॉप. सो आई से वन इज लाइक गो गो गो, वन इज स्टॉप स्टॉप स्टॉप. ये दोनों ही केमिकल अगर रात की नींद ठीक नहीं होती, दोनों में गड़बड़ हो जाती है. होता क्या है, ग्रेलिन बढ़ जाता है तो वो कहता है खाई चले जाओ खाई चले जाओ. लेप्टिन कम हो जाता है तो वो बता ही नहीं पाता कि आप बस कर दो. सो लॉट ऑफ पीपल पेशेंट्स दैट आई हैव सीन विद दिस कंडीशन स्लीप एपनिया एंड इंसोम्निया, वो कहते हैं कि वाकई में हमारे से कंट्रोल नहीं हो पा रहा. एक और बात होती है, एक तो ये होता है, दूसरा होता है फूड प्रेफरेंसेस, मतलब कि मुझे किस प्रकार का खाना चाहिए. तब ये जो ग्रेलिन लेप्टिन की गड़बड़ होती है, तो प्रेफरेंस मतलब कि इच्छा होती है मैं कैलोरी रिच फूड खाऊं, आइसक्रीम्स, चॉकलेट्स, बिग बर्गर्स, पिज्जास, कार्बोहाइड्रेट रिच फूड खाने की बहुत ज्यादा इच्छा होती है, एंड दैट इज कॉल्ड एज क्रेविंग. सो आई एम गोइंग टू एंड माई पार्ट हियर एंड जस्ट लीव विद दिस थॉट कि जो नींद है वो हमारे ये जो केमिकल्स हैं, अगर नींद ठीक होगी ये केमिकल्स बहुत बैलेंस में रहते हैं, बिकॉज ये नींद में कोई पीक करता है फिर कोई नीचे आता है. इसके अलावा एक ग्रोथ हार्मोन है, वो इंसुलिन के लिए जरूरी है, एक ऑरेक्सिन है, एक स्टीरॉयड्स है, तो काफी सारे, एक थायराइड है, तो बहुत हार्मोन्स नींद में के साथ रिलेशनशिप रखते हैं. और अगर नींद ठीक नहीं हो, स्लीप एपनिया है, स्नोरिंग है, इंसोम्निया है, ये सब इन हॉर्मोन्स को थोड़ा सा डिसऑर्गेनाइज कर देते हैं, एंड दैट इज वाई द वेट विल गो अप. सो ऐसे इन चीजों को ध्यान में रखते हुए रिलेशनशिप वेट गेन एंड पुअर स्लीप का ये रिलेशनशिप है. सो इफ वी पीपल एनीबडी वॉन्ट्स टू अंडरस्टैंड इन मोर डिटेल, तो हम बाद में बात कर सकते हैं. अब आई विल गो फॉरवर्ड एंड आस्क प्रियतमा टू शेयर विद अस सम इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स कि हम क्या कर सकते हैं. अभी आपको मैकेनिज्म भी समझ आ गया, कुछ कुछ क्रेविंग समझ आया, कुछ सोचा भी हम कैसे मेजर करें, तो क्या करें इसके लिए, मतलब दिस इज अ डे टू डे प्रॉब्लम, हम अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं इसको सॉल्व करने के लिए. ओके आइए जी रत्ना जी कुछ बताइए. डॉक्टर मैक्सिमम तो आपने और डॉक्टर भाटिया ने ऑफकोर्स यू बोथ लाइक एक्सप्लेन वेरी वेल रिगार्डिंग लाइक बीएमआर बीएमआई एंड ऑल एवरीथिंग, बट यस लाइक वेरी वेरी लाइक सिंपल वर्ड
if we are going to explain our BMR, very simple word, BMR means like our fuel. Like fuel ka jo average, like we are just running car. So jo hamari gaadi ka jo mileage hota hai, wo hamara BMR hai. This is for lay person. I'm just explaining क्योंकि शायद बहुत आसानी से ये चीज समझ में आ जाएगा कि maximum our running का, so उसमें जो हमारी गाड़ी का जो mileage होता है वो हमारा BMR है. And if we are filling fuel, so जो हमने fuel डाला है वो of course we are just targeting how much kilometer we are targeting, how much kilometer I need to go in a day. So उस target के according we are just filling fuel. So यहाँ पे होता क्या है ना, आपने बताया ना कि एक craving होती है. Like maximum we are just going through the like craving कि हमें लगता है कोई चीज अच्छी लग रही है, we are having much quantity, कुछ अच्छी नहीं लग रही है, so we are just ignoring the food. So यहाँ पे ये चीज ध्यान रखना है कि we need to fuel according to our mileage. मतलब जो हमारी बॉडी का BMR है, या तो अपने BMR को बढ़ा लो, इतना वर्कआउट करो, इतने अच्छे से अपनी बॉडी को हीट रखो, सो या तो अपने BMR को बढ़ा लो या तो अपनी कैलोरी को कम कर लो. मतलब कैलोरी यू नीड टू हैव जस्ट इक्वल टू योर BMR, उसको घटाना बढ़ाना जस्ट अपने BMR पे ही डिपेंड रखो. अभी मैंने मैक्सिमम, जैसे मेरे पास भी क्लाइंट्स आते हैं, उनके मैक्सिमम क्वेश्चंस यही होते हैं कि हाँ हमें बहुत ज्यादा भूख लगती है, हमें खाने का मन करता है, और खाते समय वी आर नॉट टेकिंग केयर की हाउ मच क्वान्टिटी वी आर हैविंग. सो यहाँ पे यही मैं उनसे कहती हूँ कि जस्ट टारगेट योर लाइक कैलरी की हाउ मच कैलरीज यू आर हैविंग, एंड ऑफकोर्स यू आर हैविंग मच कैलरीज एट वन टाइम, जस्ट टारगेट की उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कितना ले रहे हो. लाइक वी आर हैविंग मच क्वांटिटी, बहुत सारा हमने खा लिया उसके बाद चार घंटे तक. सॉरी एक मिनट प्रतिमा, मुझे तो एक्चुअली आवाज सही सुन रही है आपकी, पर कुछ लोग कह रहे हैं कि उनको आवाज ठीक नहीं आ रही, बट मेरे को तो इट्स क्लियर, देयर कनेक्टिविटी इज पुअर, आई थिंक सो, बिकॉज़ मेरे को तो काफी क्लियर ही आ रही है. सॉरी, वेरी क्लियर. जो आई जस्ट, तो या थैंक यू. सो प्रतिमा, आई थॉट एक सिंपल सा सवाल है कि बहुत सारे लोग बहुत सारे रूल्स फॉलो करने की कोशिश करते हैं, तो उनमें से हम एक एक दो दो रूल्स लेते हैं. सब लोग कहते हैं कि खाने का कुछ समय होना चाहिए. जब भी हम लोगों को कहते हैं भी टाइम रखो, तो कहते हैं कि हम तो शॉप हमारी क्लोज होती है 11 बजे, फिर हम घर आते हैं, फिर 12 बजे खाते हैं, तो सारी फैमिली वेट करती है, तो क्या बड़ी बात हो गई. फिर एक होता है कि हमारे को तो रात का ही तो खाना है जो हम अच्छी तरह से खाएं. तो इन दोनों सवालों का जवाब देना कि क्यों टाइमिंग इम्पोर्टेंट है. Just because of BMR, because 6 o'clock के बाद तो BMR ऐसे ही डाउन हो जाता है. You cannot burn calorie after 6 o'clock, max to max 7:30. Like जो जटर फायर होता है, जटर फायर only work till 7:30 or max to max 8 o'clock. What works till 7:30? जटर फायर, लाइक जो हमारे खाने को बर्न करती है, जो कैलरी. क्या होता है डॉक्टर, मैक्सिमम वी आर इन लाइक वेरी कूल मूड एट नाइट. हम सारा काम खत्म करते हैं, घर पहुंचते हैं, बहुत ही रिलैक्स मोड में होते हैं. रिलैक्स मोड में होने का मतलब है कि हमें लगता है कि चलो अभी आराम से हैं, हम आराम से अपनी थाली निकालते हैं और अच्छे से खाना खाते हैं. बस उस समय ये भी तो देखना है ना कि BMR कहाँ है. 7:30 के बाद योर BMR इज वेरी लो, यू कैन नॉट बर्न मैक्स कैलरीज. So try to, and of course the main problem, जो भी डॉक्टर भाटिया ने भी बताया कि maximum problem is like water retention. Just we are having maximum grains at night, maximum salt intake at night, क्योंकि हम ज्यादा quantity में खाना खा रहे हैं. So उसके कारण we are just suffering with water retention problem also. So just because of BMR we are suffering, like we need to target our BMR and calories, and of course 7:30 के बाद you cannot burn your much calories. तो ये तो समय के लिए हो गया. या तो कुछ ऐसा भी है कि रात का खाना तो एक ही तो मील है, मैं घर में आके खाता हूँ या खाती हूँ, तो उसमें ऐसे कैसे हो सकता है कि मैं क्या खाया जाए, क्यों हल्का. वी नीड टू बैलेंस द कैलोरीज. यू कैन जस्ट कैरी योर लंच, यू कैन हैव योर लंच इन परफेक्ट वे, लाइक व्हाटएवर यू आर हैविंग इन मच कैलोरीज यू कैन जस्ट टारगेट इन योर लंच. ऑफ कोर्स जस्ट बिकॉज ऑफ क्या होता है कि रात का पूरा हमें एक फास्टिंग होती है सोने के बाद, सो यू कैन टारगेट योर मच कैलोरी इन ब्रेकफास्ट. लाइक एक आपने सुना भी होगा कि ब्रेकफास्ट लाइक अ किंग, लंच लाइक अ बेगर, एंड लंच लाइक अ किंग एंड डिनर लाइक अ बेगर. दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट इन लाइक टूडे सिनेरियो. आज के टाइम पे ये सचमुच बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड जहां पे BMR की बात करें,
मुझे नहीं लगता कि अब कोई अपने बच्चों का फीस जमा करने के लिए स्कूल में जा रहा है, कोई शॉपिंग करने के लिए मार्केट निकल रहा है. सो बीएमआर हमारी एक्टिविटी से बढ़ता है एंड वी आर कंप्लीटली एट होम. सो प्रॉब्लम इज लाइक आवर बीएमआर एवरीथिंग. ऑफ कोर्स वी नीड टू मेंटेन आवर कैलोरी अकॉर्डिंग टू बीएमआर. सो दिस वे ऑफ कोर्स वी विल एबल टू मैनेज कैलोरी इनटेक, कैलोरी आउटकम. एंड ऑफ कोर्स ये मैं सबको सजेस्ट करती हूँ, वॉक करो. नो नीड टू गो फॉर जिमिंग, नो नीड टू गो फॉर एनीथिंग, जस्ट डू ऑन स्पॉट जॉगिंग. इफ यू आर लाइक फ्रंट ऑफ लैपटॉप यू आर डूइंग वर्क, जस्ट डू ऑन स्पॉट जॉगिंग. यू कैन, इफ यू आर नॉट ऑन वीडियो कॉल, यू कैन जस्ट डू लाइक डिफरेंट एक्सरसाइज फ्रंट ऑफ योर लैपटॉप. बिकॉज रियली वर्किंग, लाइक वर्किंग आउट आर लाइक वार्म अप, टू वार्म अप योर बॉडी इज रियली वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर योर बीएमआर. कोई ऐसे फूड सब्सटेंसेस है जो लगता है कि बेनिफिट करेंगे? लोग बहुत ये सवाल पूछते हैं, कुछ मैं खाऊं, कुछ मैं अवॉइड करूं. लोगों को पता तो है, बट क्या चीज है कि आपको लगता है कि आपसे जो लोग पूछते हैं उसमें क्या आप सजेस्ट करते हो भी, क्या अवॉइड करो, क्या खाओ? ऑफ कोर्स हाई कार्ब्स, यू नीड टू टारगेट हाई प्रोटीन. लाइक मैक्सिमम इफ समवन इज नॉन वेजिटेरियन, आई यूज्ड टू गिव लाइक आई एम नॉन वेज फूड इन like at night just because of high protein and no carbs. So carbs ko protein ki need zyada hai body mein for our skin glow, for your hair, for your other activity also protein is like very much important for your body. So carbs ko thoda avoid karo. Agar carbs le bhi rahe ho to usko complex carbs mein change karo with like salad and all, but don't have like we are having dal, we are having rice, we are like maximum calories we are just having in dinner. क्योंकि हम कूल माइंड में, हमें लगता है कि नहीं वही हमारा सबसे रिलैक्स फूड है. सो उसको थोड़ा चेंज करना आज के दिन के लिए रियली वेरी मच इम्पोर्टेंट. और इस टाइम पे जब कोविड का इतना ज्यादा मतलब चल रहा है प्रॉब्लम एंड सब घर पे हैं, सो मैक्सिमम वी कैन टारगेट कि हाँ हम अपने लंच को अच्छा करें, डिनर को लाइट कर लें. Somebody has asked के इज इट जॉगिंग, रनिंग और वॉकिंग, what is good? Anything. Of course I will suggest that if you have time, if you are not very much overweight, if you are under your BMI or little over your BMI, you can just do on spot jogging. If you are really overweight, just go for walk, because aapki upper body ka pressure aapke knee pe nahi padna chahiye. Yeah, because maximum we are suffering with knee surgery and all, ye sab ho raha hai aajkal, knee ki problem bahut zyada hai. कितनी तो दफा खाने को कितनी दफा स्प्लिट करना चाहिए दिन में? डॉक्टर अगर एक परफेक्ट लाइफस्टाइल देखा जाए, ऑफ कोर्स वी नीड टू लाइक स्प्लिट लाइक 6 to 7 टाइम्स मैक्सिमम टाइम वी कैन टारगेट मैक्सिमम टाइम. जस्ट बिकॉज व्हेनेवर यू आर हैविंग योर लाइक इफ यू आर हैविंग ब्रेकफास्ट, इफ आर गोइंग टू हैव लाइक नॉर्मल ब्रेकफास्ट एंड आफ्टर दैट यू आर जस्ट थिंकिंग कि हाँ अगर मैंने बहुत हैवी ब्रेकफास्ट कर लिया, सो आई थिंक 2-3 घंटे आपको भूख नहीं लगने वाली. सो 2-3 घंटे में इफ आर नॉट फीलिंग हंगर तो बी एम आर तुरंत डाउन हो जाता है, बिकॉज यू आर नॉट हैविंग एनीथिंग. सो जो बॉडी का हीट है ना वो कुछ खाने से ही जनरेट होता है. कुछ लोग को देखा होगा खाना खाते हैं तो उनको स्वेट होता है. दिस इज रियली वेरी प्रैक्टिकल, जस्ट बिकॉज उनका जो बी एम आर है वो वर्क करना स्टार्ट करता है. और अगर वर्क करना स्टार्ट कर रहा है तो 100% उनके बी एम आर की अगर क्वालिटी बढ़ेगी. एंड एवरी टाइम इफ लाइक वी आर जस्ट हैविंग फूड इन फ्रिक्वेंसी, so we are just having different micronutrients also. Like humne breakfast le liya, uske baad we are having fruits, we are having curd, we are having milk, we are having like bhel type, we are having sandwiches, we are having something like snacksy food. So we will feel good just because we are targeting much micronutrients, not calories. Koi aisa bhi kuch hai ki raat ko chapati khani hai, rice khana hai? Somebody is asking that question. This is completely depends कि आपका body overweight है या you are underweight, or you are balanced weight. If you are, you have your balanced weight, you are under your BMI, of course you can have chapati, but yes, rice and dal I will tell you to have in lunch, not it. Maximum जो मेरे पास clients आते हैं उनका एक सबसे बड़ा problem होता है वो लोग अपना दाल का जो, क्योंकि दाल is very easy to cook, so maximum having in dinner. और आज के अगर आप आज के टाइम पे देखो मैक्सिमम लोगों की प्यूरिन ज्यादा हो रही है, लोगों को गाउट की प्रॉब्लम हो रही है जस्ट बिकॉज ऑफ पल्सेस. सो वी नीड टू हैव वेजिटेबल एट नाइट विद चपाती, एंड लंच में वी कैन टारगेट लाइक दाल, चपाती, चावल, जो भी खाना है. ठीक है, सो आई थिंक सम स्पेसिफिक क्वेश्चंस विल टेक लेटर, बट जनरली आपने जो बोला कि
after a certain time in the evening, preferably 7 p.m. 7:30 कर लीजिए. अवॉइड टेकिंग योर डिनर्स एट दैट टाइम. कीप योर डिनर द लाइटेस्ट मील ऑफ द डे, जो सब लोग कहते हैं जरूर, हार्ड टू फॉलो बट दैट्स व्हाट आइडियली शुड बी डन. एंड ड्यूरिंग, कुछ लोगों का ये भी है, मैंने कुछ जो मेरे पेशेंट्स कुछ आते हैं वो कहते हैं कि हम सुबह खाना खा लेते हैं 10-11 बजे, उसके बाद मैं सारा दिन कुछ नहीं खाता और वेट है 120 किलो, बट मैं रात को आके फिर तो एक ही तो मील खा रहा हूं मैं, वो तो खाना चाहिए. सो दोज आर द काइंड ऑफ थिंग्स विच पीपल नीड टू अंडरस्टैंड कि वाई आर दे हार्मफुल, कि आपका जो BMR है, जो इंसुलिन है, इट इज हार्मफुल. डॉक्टर धीरज से पूछते हैं, तो डॉक्टर धीरज इसका क्या है, दिस यू नो दिस लॉन्ग गैप्स जो है. Every time you take a long gap, like, you know, a lot of youngsters are doing it, college going, they don't like to take breakfast. They'll miss their breakfast. Or somebody, like you said, is working, they will miss a meal and then say, okay, night I'll have a heavy meal. So basically, every time you miss a meal, the next time when you take a meal, your insulin will come pouring out from the pancreas. It will come 10 times as much, they found. And insulin ka dusra naam kya hai? कहते हैं कि लाइपोजेनिक हार्मोन. लाइपोजेनिक का मतलब फैट बनाने वाला हार्मोन. लाइपो मींस फैट, सो इट मेक्स फैट. दैट्स व्हाई पीपल विद हाई इंसुलिन, आई कैन रिकॉग्नाइज देम स्ट्रेट अवे, बिकॉज़ द फर्स्ट थिंग इज दे विल हैव अ ह्यूज पॉन्च. सो व्हेन दे हैव अ ह्यूज पॉन्च, यू विल नो दैट दिस. देयर विल बी टू मोर थिंग्स इसके साथ. दे विल हैव हाई ट्राइग्लिसराइड्स एंड लो HDL. HDL इज द गुड कोलेस्ट्रॉल. सो व्हेन यू सी सेंट्रल ओबेसिटी and you see a patient with high triglycerides and low HDL, you can be sure that this person has got either insulin ya diabetes aa chuka hai. Isko hum log metabolic syndrome kehte hain, isko bahut dangerous mante hain. Actually, charity begins at home for everybody sitting here. I'll tell you one thing, check the triglycerides, check the HDL, good cholesterol, if it is low. And I told you very simple, दर्जी वाला टेप चाहिए आपको और कुछ नहीं. चेक योर गर्थ. अगर आपका गर्थ इज मोर देन 80 सेंटीमीटर इन फीमेल, मोर देन 90, देन यू हैव मेटाबॉलिक सिंड्रोम. योर चांसेस ऑफ हैविंग अ कार्डियोवैस्कुलर इवेंट, व्हिच मींस स्ट्रोक और हार्ट, गो अप 20%. मैन, इनफैक्ट वी आर नॉट शेयरिंग आवर स्लाइड्स, आई हैव शोन यू ब्यूटीफुल स्लाइड्स फ्रॉम टॉप जर्नल्स. ये बिल्कुल क्लियर है, सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. बट बैक टू योर क्वेश्चन, जो आपने पूछा कि व्हाट हैपेंस व्हेन यू मिस अ मील, योर इंसुलिन विल कम पोरिंग आउट. And similar reason when you don't sleep well. When you don't sleep well, again, if you're snoring too much or you're, there is something called a circadian rhythm. So those people who are working in, you know, BPOs, you can't help it. There are different issues there. But by and large, that's why they say stick to your timing. Otherwise, you're going to have a lot of issues. May not only be weight gain, simple things like hair fall will happen, you know, and then menstrual irregularities will happen. And all these things are very important, you know, for everybody. So, for women in particular. So, you know, you need to be thoda sa careful. I'm very against missing meals, but I totally agree with her, what she said, ki no carbs, almost none, after some time. And somebody was asking a question for you, to explain what are micro and macronutrients. So, wo baad mein aap thoda sa, ek line mein do thoda bata dena. Abhi, I think we will... एक क्वेश्चन एक और भी था, आपने मेंशन किया कुछ सर्केडियन का, तो दो क्वेश्चंस आ रखे हैं अबाउट टाइमिंग. तो जो लोग रात को सो रहे हैं 2-3 बजे और उठ रहे हैं 8 घंटे तो ले रहे हैं नींद, हाउ डज इट हेल्प? सो इसको, जैसे डॉक्टर साहब ने बोला, इसका डिस्टर्बेंस को हम सर्केडियन रिदम डिस्टर्बेंस बोलते हैं. सर्केडियन का मतलब होता है 24 घंटे की घड़ी है हमारे, एक्चुअली ब्रेन से कंट्रोल होती है, बट एवरी सेल ऑफ द बॉडी हैज स्मॉल लिटिल क्लॉक्स. तो ये इकट्ठा चलती है सारी सिंक्रोनाइज्ड, और उसी से हॉर्मोन्स रिलीज होते हैं, कंट्रोल होते हैं, और उसी से ये ग्रेलिन लेप्टिन जो मैंने बताया, ऑरेक्सिन, स्टीरॉयड, सारा उसी से कंट्रोल होता है. तो जब रात होती है, जब लाइट बाहर डिम होती है, तब ये हॉर्मोन्स का अपना अपना साइकिल चलता है. बट अगर हमने उस नाइट के अगेंस्ट काम किया, तो ये डिसरप्शन हो जाती है, इन सिंपल वर्ड्स, एंड
we will head up again with dysmetabolism or bad metabolism. तो ये किस में देखा जा रहा है? अब ये देखा जा रहा है shift workers में. तो shift workers, about 15-20% of the world's population is in some form or the other doing shift work. जैसे nurses हैं, कुछ doctors हैं, कुछ engineers हैं, कुछ railway flights etc. तो इनमें health का काफी concern आ गया है. In fact, इनको अब last guidelines भी आ गई हैं हमारी American Academy से कि कितने घंटे इनको सोना चाहिए, कितने घंटे इनको एक्सरसाइज करना चाहिए, नहीं तो इनकी हेल्थ के लिए खतरा पैदा शुरू हो गया है. और अगर इनको हेल्थ इश्यूज आ रही हैं, सो दे हैव टू टेक इट वेरी सीरियसली और समटाइम्स इवन थिंक अबाउट चेंजिंग. सो दैट इज दैट पार्ट. आई एम गोइंग टू आंसर सम मोर क्वेश्चंस, बट आई हैव अ पेशेंट विद अस, मिस्टर आरोग्या, हु हैज अग्रीड टू शेयर his experience with us in this short time that he has been. So, Aragya, are you there? Let me just ask somebody to connect him and call him. Unko unmute kar. He is writing that I am there. He needs to be unmuted. Yeah, somebody has to unmute him. Aragya, okay, just give me a 1 minute. I'll unmute you. आई थिंक दे म्यूटेड एवरीबडी बिकॉज लोग फिर बात कर रहे थे. ठीक है, तब तक जब तक ये हो रहा है, गिव मी 1 मिनट. आ गया, somebody has asked a question, अगर रात को भूख लगे बाकी में तो क्या खाया जाए? फ्रूट्स. फ्रूट्स मैंगो? नो, ऑफ कोर्स हाई फाइबर. हाई फाइबर तो बता, नाम बता दीजिए. लाइक वी कैन हैव विद पपाया, वी कैन हैव लाइक गुआवा, वी कैन हैव पोमोग्रेनेट, वी कैन हैव लाइक डिफरेंट हाई फाइबर थिंग्स. But fruit is really very like apple we can have, oranges we can have. So fruits we can target. Okay. Yeah. And aap tab tak micronutrients ka bataiye, main Ms. Aradhya ko unmute kar. Correct. So micronutrients, calories and micronutrients both are different. Like calories are like fat, carbs and protein. बट जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमारी बॉडी को, जैसे बॉडी एक पूरी तरह से बन के तैयार हो गई फैट से, कार्ब से एंड प्रोटीन से. बट जो बॉडी की फिनिशिंग होती है, जो आपके हेयर की ग्रोथ होती है, जो आपके स्किन की टाइटनिंग होती है, जो आपको एक परफेक्ट फिटनेस दिखाती है, दीज आर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स लाइक कैल्शियम, लाइक आयरन, लाइक विटामिन डी, लाइक जिंक, लाइक डिफरेंट डिफरेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स. So we need to target micronutrients. ये मैंने अभी आपको बताया कि we are having much quantity at one time. Of course, we are not having much micronutrients. Just because at one time we are having much quantity. So उसमें हमने दाल चावल ज्यादा खा लिया, चपाती खा लिया, but we are just avoiding milk product. We are avoiding fruits. We are having less quantity at one time. Of course, we are going to have different meal also according to hunger. So need to target micronutrients, not calories. Calories are just important according to BMR. But micronutrients are really very much important to like make yourself for like long time to for fitness. Uska kuch example dijiye na, ki what is like, what? We are having milk. So milk mein we are like, and of course, abhi aaj ke time pe maximum logon ko aapne dekha hoga ki wo bhulne lage hain. Just because of multitasking cheeze hain. मतलब ऑफिस का काम है, घर का काम है, बहुत सारी चीजें हैं, मैक्सिमम मेल और आल्सो एट होम. सो वो भूलने लगे हैं. इवन ये पहले फीमेल की प्रॉब्लम थी, अब मेल की भी प्रॉब्लम होने लगी है मल्टीटास्किंग के कारण, क्योंकि बहुत सारी फीमेल ने अपनी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज मेल पे भी डाल दी है. सो ये जो भूलने वाली प्रॉब्लम है, ये B12 पे डिपेंड करता है कि आपका B12 कितना अच्छा है, यू आर हैविंग लाइक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आर नॉट. ये कम्प्लीटली फ्रेगमेंटेड फूड पे डिपेंड करता है कि यू आर हैविंग लाइक इडली आप खा लो, आप कर्ड खाओ, इन सब चीजों में आपको विटामिन B12 मिलेगा एंड यू विल लाइक सारी चीजें आपके दिमाग में फिर से आने लगेंगी वापस. एंड ऑफ कोर्स यू कैन मेंटेन फॉर लॉन्ग टाइम आल्सो. सो रियली माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्टर. ओके, सो आई थिंक दे मैनेज्ड टू. अरे, आर यू गोना टर्न द वीडियो ऑन और ओनली ऑडियो? Audio, I prefer. Only audio. Okay. Hi. Good evening, everybody. I'm Argyan Yogi. I'm based out of Gurgaon. And I work with an insurance firm with a typical corporate job with no walking or no other stuffs, in sitting only in the laptop and working. So I've consulted madam in the
month of May, when suddenly I found that while I was driving the car, I was getting dizziness. I was feeling sleepy. So suddenly I found that it's something serious is happening. And also I found that my concentration has come down a lot. Like in the, I used to work a lot, but now I had to take little nap or I'm not able to concentrate properly. Neend aa rahi hai mere ko subah, matlab kaam karte karte. So I consulted madam and then sir. So what happened? My weight was 109.5 kilo at that time. And I was diagnosed with obstructive sleep apnea and also with diabetes. My sugar level was around fasting 140 and my HbA1c was 7.7, something like that. And so thoda sa dar bhi lag gaya, but madam and sir suggested me not to go for any medicine, but to first control my weight. They said ki pehle weight, let's try controlling the weight. And if possible, if uske baad kuch nahi hua, then we can go for other options. Then Priyatama ji helped me with my diet. She is very flexible. She is not that ki ye ye tumko lena hai, but she is flexible and make the chart according to your need. Like aapka taste buds ko bhi understand karte, which makes it little easier also. Not a very strict one. And she is so flexible. So currently after 63 days of regular following the diet, walking little bit for 30 minutes, more, not more than 30 to 45 minutes, and but a strict regime has to be I followed. So my weight has come down to 99 kg. And what is the most thing that I've observed? My diabetes fasting sugar has come down to range of 85 to 90 from 130-40. And I now I can drive. I'm not feeling that sleepiness. And in the morning, like I have to take naps earlier, but abhi main full concentration hai, pehle jaisa kaam kar pa raha hu. So 10 kg ghata hai abhi, but the effects I can see. I myself, right, like I am able to work properly, but yes, I take food, try to finish by 7:30. I strictly follow jo timings diya jata hai usko, and I hope that I will be able to do more and the issues will get resolved properly. I can understand that I'm sleeping better because aapko thakavat nahi ho raha hai, fatigue jo ho raha tha wo fatigue nahi ho raha hai. And blood test ka sugar result is also showing the same thing. I was not earlier, the lockdown has created ki I was not following a regular routine. I was working as per requirement. Raat ko bhi kha, jo aap bol rahe the ki chips kha lena, ye sab main karta tha. But I have stopped those things and it has resulted all far better. This lockdown has not helped, but we have to follow these things, a healthy lifestyle. I'm only 35 and I can't have cholesterol and diabetes at this age. But the lifestyle I'm working is had made it, but we don't have a choice. We have to do it. And I have to do it for my family and for myself. And thanks to you all that without medicine, this has happened to me. And hope it will be better. Thank you, sir, ma'am. Thank you, Priyatama. Thank you so much. Yeah, I think it's a typical example that, you know, what the pandemic has done, what our work is making us, you know, we think work is much more important and, you know, we don't have time. But jaise aapne dekha that you take out 30 minutes, 40 minutes, and it's led to such a transformation. But the new concept of medicine is this, that what is called as participation medicine, that we can help people, we can suggest things, but the patients or the people or each individual has to carry that responsibility ka baton, as they say, that we can hand it to you, you carry it forward. And I think Aragya has done a really wonderful job and he's been regular. I do get all your information from Priyatama. She sends me the weight chart. So it's been really nice. And I think it's very rewarding for all of us. And I think it's important that it's doable. So I think we're coming almost to the end. There was some questions. One was about intermittent fasting to both of you. And there are some for me, which I will take also. What are the views on intermittent fasting?
Dr. Dheeraj, you want to answer first? No, I think Priyatna can take that because I'm actually very against intermittent fasting and I'm very against keto diets. I don't know what she's going to say, but I'm actually... you can give your view as to why do you think it's not... what I already said was that the moment you start fasting, the stress hormones get released. And everything actually mostly is happening because of that insulin. Besides, of course, other things, if your metabolism is slow, if you're hypothyroid, and other reasons. But I would not recommend intermittent fasting at all. I would recommend, like she said, a high fiber diet. You know, even at night, I would take fruits which have got high fiber. Like simple, I would give a green apple instead of a red apple because it has got more amount of fiber, it's got less amount of calories, you know. And any fruit is raw, like raw guavas is less calories, ripe guavas got more calories. So, you know, I would look at that. And then, you know, for dinner, if you have that problem of eating at night, then have a lot of fiber at night because it'll take your metabolism up and it'll keep you full also. So one powerhouse is asparagus. Asparagus is very good because it's got both soluble and insoluble fiber. So that soluble is very, very useful because what it's doing is it is catching hold of the cholesterol and reducing it. And insoluble fiber is going to cause satiety. You'll feel full with that. So, you know, things like that you have to work out. If you have to have a roti, like some people say, no, ek lena hi hai. Then you add chokar at night, but not more than 20%, it'll get very dry. You know, or if the South Indians, they say, no, we have to have rice, then give brown rice or give brown idli, you know, a little bit. But by and large, I'm with her. What she said was right. Go easy on the carbs at night, otherwise there'll be a problem. Anyway, one last thing, because I think from here on, I'll wind off, which is very important. Sabbi ke liye jo yahan baithe hue hain, I think she also, as a dietitian, agreed that diet is part of it. Actually, I always say there is a shake hand between us and the patient or the client. We can help, and of course, you have to help yourself. But there are certain things which go wrong, jahan hum log bhi galti karte hain, dietitian bhi, and you. You know, I very often see that the doctors and the dietitian are saying, "Bhaiya, exercise karo, exercise karo, exercise." Ab kar hi nahi rahe, walk nahi kar rahe. And I look at the client who thaka hua hai, say, bilkul hi, you know, energy nahi hai. So I want to tell everybody here, ki make sure that aapke client ko koi simple problem nahi hai, which can cause low energy. One, very nicely, she said B12, micronutrients mein, and she explained how fermented food mein micronutrient hai. You know, dahi, and then of course she said idli. But B12, even with that, sometimes in vegetarians is a problem. So check our entire nervous system based in B12. Jab tak B12 theek nahi karenge, aapko energy nahi aayegi. Number two, look at anemia, especially in women. Very common to have low iron. Actually, aajkal hum log iron itna dekhte nahi hai. Iron fluctuate hota hai because of your diet. We look at ferritin. So ferritin will tell you the iron in the bone marrow. So ye bahut zaruri hai to look at the iron, to the ferritin, iron, hemoglobin. Look at B12. Look at D3. आपका D3 अगर कम है तो आपको बिल्कुल एनर्जी नहीं आएगी एंड प्लस इज बैड फॉर योर बोन्स यू बी हैविंग एक्स एंड पेन लुक एट योर कैल्शियम लुक एट TSH एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आई टोल्ड यू इन दिस होल पिक्चर हु इज द बिगेस्ट कल्प्रिट इज इंसुलिन तो इंसुलिन का वो ब्लड टेस्ट में कई बार पकड़ में नहीं आता है तभी हम लोग HbA1c करते हैं बट देन देर आर सम क्लिनिकल थिंग्स जिससे वी फिगर आउट यू नो कि इनको इंसुलिन की प्रॉब्लम है बट दैट आई थिंक इज अ होल अनदर चैप्टर Very important. We will take it another day. But rest, So I think kuch aur sawal the jo bahut specific sawal hain kuch bimariyon ke relationship mein ke melatonin lena hai nahi lena neend kyun theek nahi hai unko is forum mein address karna mushkil ho jata hai because wo bahut individual cheeze hain is melatonin safe main sirf itna kahungi ki koi bhi cheez bina doctor ki salah ke सॉरी नहीं लेनी चाहिए बहुत मेरे पास पेशेंट्स आ रहे हैं जो अमेजोन से आजकल बिकॉज नींद की प्रॉब्लम है सो दे आर जस्ट ऑर्डरिंग इट एंड थिंकिंग दे कैन टेक इट एनी टाइम देन इट डजंट वर्क देन दे इंक्रीज द डोजेस सो कुछ भी चीज अपने आप करने की कोशिश ना करें तो आई विल एंड बाय समराइजिंग व्हाट क्या क्या हमने सीखा एक सीखा कि अपने आप खुद आप अपने आप मेजरमेंट कर सकते हो अपना BMI कैलकुलेट कर लीजिए 23-24 के अंदर रखना चाहिए अपना एब्डोमिनल गर्थ 80-90 80 फॉर वुमेन 90 फॉर द मेन
फ्रीक्वेंट मील्स खानी चाहिए, लास्ट टाइम अबाउट 7:38 के पहले डिनर खत्म कर दीजिए, डिनर को हल्का ही रखिए जैसे हमेशा से कहा गया है, और कुछ समझिए कि मेरी नींद का क्या कनेक्शन है वेट के साथ। तो इसका हम एक एग्जांपल देती हूँ कि हमेशा के अगर हम एक स्टूल समझे और उसकी तीन लेग्स हैं, तो एक और अपनी हेल्थ को मैनेज करना, वेट को भी हेल्थ का ही पार्ट हो गया, एक है गुड डाइट न्यूट्रिशन, सेकंड इज एक्सरसाइज एंड थर्ड इज द स्लीप। तो कोई भी एक चीज दूसरे से हट के वी विल नॉट बी एबल टू सक्सीड। तो कुछ लोगों के सवाल के नींद के लिए क्या करना है, तो आई वुड सजेस्ट प्लीज बी केयरफुल व्हाट यू ईट एंड हाउ मच यू वॉक। तो जरूरी है कि तीनों चीजों को मिलाइए, देन डेफिनेटली वी विल गो, वी गॉन थ्रू दिस पैंडेमिक, वी आर इन द पैंडेमिक एंड होपफुली वी विल गो आउट। वी हैव नॉट टच्ड अपॉन द इम्यूनिटी, बट इट्स नीडलेस टू से समझ ही सकते हैं कि अगर हमारी फिटनेस ठीक है, डाइट ठीक है, नींद भी ठीक है, तो हमारी इम्यूनिटी भी बेटर रहेगी। सो काफी ये इम्यूनिटी का भी नींद और डाइट और फिटनेस से बहुत ज्यादा रोल है। तो वी नीड टू प्रिजर्व द इम्यूनिटी, प्रिजर्व द हेल्थ। कुछ डॉक्टर साहब ने बताया सिंपल चीजें जो हम कर सकते हैं, अपने आप टेस्ट मेक श्योर दैट आप HbA1c, फास्टिंग शुगर्स, ट्राइग्लिसराइड्स, B12, फेरेटिन, D3, ये कुछ कुछ सिंपल चीजें अगर बहुत डाउन है, प्लीज अपने आप, एक और मैं दोबारा कहना चाहूंगी, डू नॉट स्टार्ट अपने आप सप्लीमेंट्स लेना, बिकॉज देर आर स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस भी, कितनी गाइडलाइन में क्या करना है। आपने देखा कि मिस्टर अरगिया का शुगर्स वर हाई, बट हमें लगा कि पहले एक नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट बोलते हैं कि एनीथिंग बियॉन्ड द पिल इज पॉसिबल, एंड सभी बीमारियों में आजकल एक बिहेवियरल ट्रीटमेंट आ गया है, चाहे नींद संबंधित है, चाहे डायबिटीज है, चाहे हार्ट है। सो वी नीड टू फोकस अ लॉट ऑन द बिहेवियरल अप्रोच जो बोला जाता है, बट उसमें वी नीड पार्टिसिपेशन फ्रॉम द पेशेंट्स। सो आई वॉन्ट टू थैंक द स्पीकर्स, आई वॉन्ट टू थैंक द ऑडियंस फॉर बींग विद अस, गिविंग अस योर वैल्यूएबल टाइम टूडे। आई डू होप इट्स बीन फ्रूटफुल, एंड आपको जो आपने समय दिया उसका कुछ आपको जरूर कुछ वापस भी मिला। आई वॉन्ट टू थैंक द टीम फ्रॉम इपका एंड सोवे एंड द IT टीम, जिन्होंने बहुत स्मूथली, इतने लोग थे कनेक्टेड जूम पे भी और फेसबुक लाइव पे भी, जो हमारे को इतना अच्छा सहयोग मिला। आई वॉन्ट टू थैंक माई स्टाफ, माई मैनेजर वत्सला, शी इज एक्चुअली ऑन लीव बट हैज बीन देयर विद अस ऑल थ्रू, एंड ऑल माई अदर स्टाफ मेंबर्स फ्रॉम द न्यूरोलॉजी स्लीप सेंटर हु हैव टेकन अ बिग रोल। थैंक यू अगेन टू एवरीबडी। कुछ सवाल या कुछ आपको लगता है कुछ रह गया है, यू कैन राइट टू अस, द ईमेल इज info@neurologysleepcenter.com, एंड यू कैन फाइंड आवर वेबसाइट। इफ यू वुड लाइक टू टॉक टू प्रियतमा फॉर एनीथिंग, वी डू हैव अ स्पेशल ऑफर विच आई हैड गॉटन एक्चुअली, शी सेड दैट शी वुड she has packages like, you know, for 1 month or 3 months, she will give some special discounts for people who enroll today for the next 48 hours. So if people want to join in the next 48 hours, that means today is Friday evening, Saturday, Sunday, let's say till Monday morning, people can write, and you know, the ones who write to us, then we will tell you what is the thing that she's offering. She'll offer some discounts and some extended maintenance packages, as they are called, बिकॉज कई लोग लूज करते हैं फिर मेंटेन नहीं कर पाते, तो मेंटेनेंस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। एनीबडी हैज एनीथिंग प्रेसिंग टू से, अदरवाइज देन आई विल थैंक दीपका टीम हु हैज अलाउड अस टू एक्सटेंड अ लिटिल बिट। ऑल्सो वी विल पॉसिबली, आई मीन दिस इज बीन रिकॉर्डेड, सो आई थिंक वी विल पुट दिस ऑन यूट्यूब एज वेल, सो पीपल कैन लिसन टू इट अगेन एंड थिंक, अगर मेरे को कुछ दोबारा से गेन करनी है नॉलेज, इट विल बी अवेलेबल फॉर देम। किसी ने कुछ कहना है तो कुछ कुछ चैट कर सकते हैं, और यू वांट टू अनम्यूट देम फॉर अ व्हाइल, द आईटी टीम, इफ पीपल, एनीबडी वांट्स टू से एनीथिंग, अदरवाइज देन थैंक यू एंड बाय बाय अगेन। थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू सो मच, थैंक यू एवरीबडी।